मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। तो आज मैं आपको ए साउंड की बुक रीड करवाऊंगी। जैसे देखिए BAT बैट। मैंने आपको लर्न करने के लिए बताया था कि ब की आवाज़ आ रही है तो बी यूज़ होएगा। BAT बैट, MAT मैट, MAP मैप, TAP टैप, BAG बैग, TAG टैग, FAN फैन, PAN पैन, PAD पैड, SAD सैड, BALL बॉल, WALL वॉल। तो आप इस पेज की रीड करेंगे और इसे बार बार बोलकर देखेंगे।